मैं ड्राइवर हूँ। मुझे देश की अर्थव्यवस्था की पहिया कहा जाता है। मैं ना दिन देखता हूँ, ना रात, ना मेरे खाने का पता होता है, ना सोने का ठिकाना। मुझे तो ये भी नहीं पता कि क्या मैं जिंदा घर जा पाऊंगा भी या नहीं। मैं हर मुश्किल समय में देश के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चल रहा था। जब लोग लॉकडाउन में घरों में छिप कर बैठे थे, मैं उस समय भी अपनी जान की परवाह न करते हुए आपके खाने का इंतजाम कर रहा था। जब आपको आपके घर वाले छू भी नहीं रहे थे, तब मैं आपको अस्पताल पहुंचा रहा था। क्या मेरा परिवार नहीं है? क्या मेरे बच्चे मेरा इंतजार नहीं करते? जानबूझकर किसी का एक्सीडेंट नहीं करता, लेकिन मेरे लिए कानून बनाया जाता है, मेरे बारे